करो श्यामल, ऑन करो। ये देखिए बहुत घबरा रहे हैं श्यामल लाल जी। ऑन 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 करो यार, डर क्यों रहे हो, कुछ नहीं होगा। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू ब्लॉग। आज हमारा स्टूडियो जो है गेमिंग स्टूडियो आज बनकर तैयार होने जा रहा है। बहुत दिनों से आप लोगों को इंतज़ार था कि जल्द ही गेमिंग स्टूडियो हमारा तैयार हो। जैसा कि आपको बता दें कि जितना भी सामान आया है उसको आने में लगभग समय लग गया, तो इसीलिए गेमिंग स्टूडियो हमारा तैयार होने में लेट हो गया। लेकिन आज जो है फाइनली पूरा सामान हमारे पास पहुंच गया है। तो आपको दिखा दें, सब बिखरा हुआ है पूरा। अभी ये पूरा सेटअप होगा, फिर आपको पूरा सेटअप जब कंप्लीट हो जाएगा फिर आपको हम दिखाएंगे। ये देखिए ग्राफिक कार्ड है, ये प्रोसेसर है, SSD है, और ये रैम है, और ये मदरबोर्ड है। इन सब की कीमत जो है पूरा आपको मैं बता दूं, लगभग 3 लाख रुपए हुआ है पूरा। जो मेरा गेमिंग का सेटअप है लगभग 3 लाख रुपए में तैयार हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, इसको पूरा जोड़कर तैयार करके आपको दिखाएंगे। आप ऐसे वीडियो में बने रहिएगा। बस ये देखिए दोस्तों, श्यामल जी हमारे आ गए हैं। अब इन्हीं से अपना सेटअप जो है पूरा करवाएंगे, क्योंकि हमको उतना जानकारी है। देखिए लैपटॉप पहले हम लगाएंगे, वीडियो को थोड़ा देख कर बनाएंगे। तो देखिए प्रोसेसर लगाने जा रहे हैं। प्रोसेसर लग रहा है अल्ट्रा 5 का प्रोसेसर है। मदरबोर्ड MSI का है। सेट कर अच्छा सिम लगता है ना, ये मदरबोर्ड प्रोसेसर है, प्रोसेसर लग गया है। उसके बाद हम लगाएंगे SSD। यूज कर रहे हैं कैसे करना है। लग गया। उसके बाद हम लगाएंगे इसमें 16 GB का यूज़ कर रहे हैं। DDR5 का रैम है, 16,000 मेगाहर्ट्ज़ का। इसमें लगाएंगे हम बैठ गया है अच्छे से। 16 GB का रैम है, बैठ गया सब। इसके साथ आता है हीट सिंक, लेकिन हीट सिंक हमने पहले इसमें लगा दिया है। मदरबोर्ड का आता है, इसका हमने SSD का हीट सिंक लगा दिया था। इसको लगाएंगे बाद में इसको। अच्छा वो एक्स्ट्रा है, हाँ इसी में लग के आता है। तो इसको हम पूरा बैठाएंगे इसमें कैबिनेट। अच्छा इस मदरबोर्ड को आप कैबिनेट में बैठाएंगे। कैबिनेट दोस्तों यही देखिए, इसको हम रखेंगे कैबिनेट अच्छे से। ये देखिए दोस्तों, कैबिनेट में मदरबोर्ड देखेंगे सारे स्क्रू इसका। थोड़ा अच्छा लगाना भाई श्यामल, क्योंकि बहुत महंगा है, बहुत ही मेहनत से आया है। इसमें 3 लाख रुपये लग गया है। तो वो बैठ गया अच्छे से। स्क्रू पहले उसका वो लगा देते हैं।
वो रखा है AIO लिक्विड कूलर। ये क्या चीज़ है? लिक्विड कूलर का बेस पीछे से लगा दिया, इसको लगा देते हैं, AIO सेट करना है। ये है AIO लिक्विड कूलर है जो प्रोसेसर को ठंडा रखता है। ये डीप कूल का LE360 लिक्विड कूलर है। ये क्या है सेवन? पावर सप्लाई, इसमें सब करंट जाएगा इससे। अच्छा, इसमें सब केबल रखा गया है। इसी से सब पावर मिलता है ना इसी को। स्टेबलाइजर लग रहा है तो। स्टेबलाइजर जैसा ही है मतलब। हाँ, वही। देखिए दोस्तों, ओपन हो रहा है, इसी से पूरा पावर सप्लाई होता है। ये छोटा स्टेबलाइजर है। प्राइस जो है इसका बहुत महंगा है। कितने का है सामान? 6,000 का। ये देखिए इतना सारा सब केबल है, इसी से पूरा पावर सप्लाई होगा। इसको धीरे धीरे पूरा हम लोग जोड़ेंगे। सेट हो रहा है, देखिए भाई इतना ज़्यादा केबल इसमें है। यूट्यूब से देखिए, देख देख कर हम लोग कर रहे हैं। तो बनने में लगभग हमें लगता है 1 से 2 घंटे लग जाते हैं। इसी में सब लगेगा। एक केबल लग गया, ये कहाँ लगेगा? मदरबोर्ड में। दूसरा केबल लगाओ। कंप्लीट होने के बाद आपको यह वीडियो हम अगले दिन आपको दिखाएंगे। जब पूरा हमारा कंप्लीट हो जाएगा सेटअप अच्छे से, फिर अगले दिन आपको पूरा कंप्लीट वाला वीडियो आपको दिखाएंगे। अभी तो आज सेटअप वाला वीडियो चल रहा है। गलत मत लगाना भाई, नुकसान हो जाएगा 3 लाख का मेरा। थोड़ा अच्छे से यूट्यूब से देख के लगाना। सब लगाना। खिलाऊंगा तुम हम वो जब लगा दिए। देगा भाई, बहुत मेहनत। नॉर्मल जो है हम लोग लगभग यहाँ पे दोपहर से ही लगे हुए हैं। क्या है? लिक्विड कूलर। ये देखिए दोस्तों, लिक्विड कूलर लग रहा है अंदर, इसी में सेट होगा। इसको लगाएंगे, पहले क्या लगेगा? केबल लगाएंगे पहले। केबल लगाओ पहले। बोर्ड का बहुत ही मेहनत लग रहा है दोस्तों, बहुत ही सोच समझ कर लगाया जा रहा है, क्योंकि अगर कोई समस्या हो गई तो बहुत नुकसान हो जाएगा।
केबल है सारा केबल। केबल अंदर से वहां से अंदर आ गया है। जल्दी जल्दी काम करो भाई श्यामल यार। केबल को बाहर से अंदर लाया जा रहा है। कहाँ लगा रहे हो? मदरबोर्ड में। किस लिए है? पावर। ये देखिए दोस्तों, मदरबोर्ड को पावर देने के लिए केबल लग रहा है। इसमें इतना ज़्यादा केबल लगा है, देख सकते हैं। इतना ज़्यादा केबल है कि इसमें कंफ्यूज हो जा रहे हैं हम लोग, कैसे लगाएं। ये देखिए, ये भी इतना सब रखा गया है। लग गया। इसके लिए किसके लिए है? USB। बताते रहो यार जो मेरे ग्राहक हैं, थोड़ा वो लोग भी जानकारी रखें कि इसी के बारे में, मदरबोर्ड के बारे में हर एक चीज़ जानते रहें। सारा केबल हम लोग यार जो है वीडियो में देखते, यूट्यूब में देखते अच्छे से लगाए हैं, लगा रहे हैं। दोपहर से ही इसमें लगे हुए हैं। बज गए हैं शाम के 6:30। अभी हमें लगता है लगभग लगेंगे आधा एक घंटे, लगभग 7 साढ़े 7 तक ये बुक बनकर कंप्लीट होगा। कौन सा केबल आ रहा है? ऑडियो के लिए। इसमें आवाज वाला है क्या सिस्टम? किस गाना सुनने का? इसमें आवाज आएगा किस गाना? लग गया अच्छे से। अब क्या लगाओगे सर? इसका ब्रैकेट कहाँ गया? ब्रैकेट इसका कौन सा ब्रेकर? हाँ, देखो नहीं होगा, देखो कहाँ है? ब्रेकर। क्या लो, एक ब्रेकर यहाँ देखो नीचे रखा है, उसको ले लो। यही है ब्रेकर। देखना भाई, संभाल के करो।
देखिए दोस्तों, धीरे धीरे कंप्लीट हो रहा है, सब सिस्टम बैठ रहा है अंदर। क्या हुआ भाई, सेवन लगाओ यार जल्दी। नहीं भाई, बहुत बढ़िया है। मैनुअल क्या किया भाई तुम इसका? तुम इसका मैनुअल इसी का मैं नहीं लिया हूँ भाई, वही नहीं होगा। ये देखिए तो दोस्तों, तुमको कहता हूँ छुओ मत कुछ यहाँ से। सारा सामान बिखरा हुआ है अभी। मुझे चोट भी लग गया था, मेरा पैर भी टूट गया था, तभी मैं दौड़ रहा हूँ। तो ब्रैकेट लगाएंगे इसमें, ये रहा। सब इसमें निकालें। 4 पेंच होगा, इसमें 4 फिर लगेगा। इसमें लग रहा है हमारा कूलर होता है। आयु कूलर। अच्छा, कूलिंग के CPU लिए है ना, हाँ CPU कूलर। ठंडा रखता है ना पूरा। 3 पंखा इसमें लगा है, 3 पंखा इसमें लगा है, 3 फैन मतलब इसमें 9 फैन है, जो सब कूलिंग के लिए बना है, ताकि ये हॉट ना हो, कोल्ड बना रहे पूरा हमेशा। इसीलिए 9 फैन लगे हुए हैं और ये हमेशा कूलिंग करता रहता है। लगाओ भैया सामान जल्दी। ये मैग्नेट है ना ऊपर जो लगा है। कॉपर की सीट पूरा इसमें हटा दें। ये देखिए फ़ोन आ गया है श्यामल का, और टोन भी बहुत अच्छा लगाए हैं। एक बार आपको और सुना दे टोन। ये देखिए टोन बहुत अच्छा है। फोन आ रहा है भाई श्यामल, बहुत अच्छा फोन लगाया हुआ भाई श्यामल है। पहले काम उसके बाद गाड़ी। सिस्टम दोस्त बैठ रहा है, वो अच्छे बैठा। खड़े रहते रहते भाई मेरा पैर दर्द करने लगा यार बहुत तेज से। क्या हो बैठाओ, बैठ नहीं रहा क्या? बैठा पेट लगा रहा ये छिपिए जिसका इसको जल्दी जल्दी लगाओ। चार पेड़ लगता है।
क्यों इस पे अच्छा है। नहीं, कुछ लोग हैं जो चलने वाले भी हैं ना, सब्सक्राइबर मेरे भी पागल हो जाएं कि देखो इतना महंगा सेटअप लगा लिया। अब उसको लगाऊं। किसके फैन का है? मेरे। सही है ना। देखो वो ना सही हो जाने।